السلام علیکم ناظرین کشمیر خبرنامہ ہے چھس بہ ساحل امین تہندس خدمتس مز حاضر تو پیش خبرن ہند تفصیل بابری مسجد شہید سپت متس یت آز اٹھو ویری مکمل سپت تت آز یہ دہ کئیہن ریاستن مز مسلمانو طرف یوم شہادت تو یوم سیارنگ مناؤن آمت یل زن ال پل اک درجن کھوت زیادہ مسلمان تنظیمو طرف آز ات واقع خلاف احجاجی کال دن آمت ممبئی مز یت رضا اکیڈمی طرف آز دعائیہ مجلس ہند سانس کرن آمت تت دل مئیو مسلم تنظیموں طرف احجاج مظاہر کرنا آمت یا دوران احجاج میں شامل لوگ بابری مسجد شہید کرنس مز ملوث لوکن خلاف سخت سزا دنچ منگ کران یپر انتظامیہ طرف احجاج مد نظر تھوت سکیورٹی ہند سخت انتظام کرنا آمت تو یہ کت باون لائق زہ دسمبر کنوہ شیت تو دنمتس مز ازک دہی بابری مسجد شہید کرنا آمت یت خلاف مسلمان مز ناراضگی لبن چیوان سرینگر کس حوالہ علاقس مز آز تمہ سات خلی بل سپز مز یل بندوق بردار طرف پولیس پارٹی پہ حملہ کرنا آو ون سرینگر کس حوالہ علاقس مز آز بندوق بردار طرف پولیس پارٹی پہ ان کھل گول چلاؤن آمت یت دوران پولیس طرف جوابی کاروائی امن مز ان آئی گولن ہندس تبودلس مز یت اخ پولیس اہلکار تاکام شہری زخمی سپد تت فورسز اہلکارو طرف یہ واقع پیش ینس ستی علاقہ محسرس مز نن آمت یل زن شہرکین کئیہن علاقن مز خصوصی ناک تہ لاگن آئی پولیس اہلکار سن شناخت یت فاروق احمد سند رنگ کرنا آئی تت عام شہری سن شناخت منیر احمد سند رنگ کرنا آمت جموں کشیر ہندن سرحدن پہ یت پتم کئی اقال پہ کشیدگی جاری تو پتمو کینچو دور پہ کلال سندربنی کرشنا گھاٹی قصبہ سیکٹر مز پاک بھارت فوجن درمیان گولہ باری سپز تت آز بالا کوٹ سیکٹرس مز پاک بھارت فوجن درمیان گولہ باری سپز مز یت دوران دشون ملکن ہندو فوجو طرف لکٹن ہتھیار سان بڑن ہتھیار استعمال تہ عمل مز ان تازہ گولہ باری ست یت سرحدی علاقن مز روزن والن لوکن مز خوف دہشت وچھن تت سرحدن نزدیک روزن والو لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت بنکر بناونچ کم گھ مکمل کرنے یین یت زن لوکن ہند جان مال حفاظت یقینی بناونے یی ٹیکہ ماگام کوکرناگس مز آز صبح تمہ سات لوگ دم پھٹ سپد مت یل اکس نوجوان زن ہند قتل سپدن خبر پھلے ون ٹیکہ ماگام کوکرناگس مز رس دوران تمہ سات نوشینا ناوچ زن نامعلوم نفرو طرف قتل کرنا آمت یل سو پنس گھرس مز موجود اس مقامی لوکو تو گھر والو طرف یت ات واقع حوالہ لالمی ہند اظہار کرنا آو تاہم چھ پولیس طرف واقع حوالہ کیس درج کرت تحقیقات شروع کرنا آمت یل زن مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آئی زی واقع حوالہ گھ صاف شفاف تحقیقات کرنے یون یت زن اصل حقائق برو کن ین بہت تھوت بتھ مور آو نت جواب کہین پہ مے تج یہ بیٹری اتھ وچن ٹائم دون اگست دجیم تو دراس بہت نبر تو تجم پن کانگر تھی اتھ دور تجم وسان بہت اس دار نش ات وچ مے کانگر ات پہ کور مے نا پسر نال مے کور امس آلو تری پھر ام کور اور تو مے لگ وی فکری ہچ مے دوپ خبر بستر مشن دود مجھے کانگر نبر تو ام کن یہ وی وہ بی آرام کم مخصر آس بیپور یم سائڈ بیاق دور تتن بیاق نوش بن مے تمہ کور مے آرام تمس ناؤ پروین پروین ہنکل تر ہر کیا تعیع دلیل تم تر یپ ہنکل پہ کھٹ اس یوٹا ہور ہر وچ یہ درواز یل تو جناب لگ ہس بسترس من پڑا کر تمس خون سکل بھر کھت مانگانو درواز تم کور مے یپر آلو تم کرو امس آلو تم نیو دیت آلو اونس کورن تو بس پہ کورن مے آلو تو بہت درائس تو تروم درواز تو پہ کھت اس تک درواز یل آز پیمت پتھر مرکزی سرکار طرف زری قانون ان پتہ یت زمیندارو طرف احتجاجی مظاہرن ہند سلسلہ جاری تو پتمو کینچو دو پہ پنجاب ہریانہ تو دمو ریاستوں پہ آمت زمیندار دلی ہند سرحدن نزدیک احتجاج کران تت زمیندار ہندس احتجاج مز دن طبقن ست وابستہ لوک تہ ہن ہن شامل سپدن یل زن کئیو ادیبو کلمکارو کھلاڑیو تو دمو لوکو طرف حاصل کرنا آمت ایوارڈ بطور احتجاج واپس کرنے
یہ کت چھ باو لائق زِ زمیندار تنظیمو طرف چھ 8 دسمبر بند کال دن آمت یمچ حمایت کیاو دویمو تنظیمو طرف تہ کرنا آئی یل زن زمیندارو طرف ون چھ آمت یوتام نہ سرکار طرف قانون واپس ننی توتام روز احجاج جاری یپر یہ کیاو سیاسی جماعتو طرف تہ کسانن ہندس احجاج حمایت کرنا آئی تچ آز وارانسی مز کانگریس کارکنو طرف احجاج مظاہر کرنا آمت یت دوران یمو کارکنو طرف ون آو زِ مرکزی سرکار طرف چھ زانت تو مانت زمیندار پریشانی من تراؤن یل زن ات موقع پہ بطور احجاج کیتو کارکنو فائز دن کوشش کر जो फार्मर्स का मुद्दा है वो इतना सिंपल है लेकिन उसको इतने कॉम्प्लिकेटेड तरीके से मैनिपुलेट करके पेश किया जा रहा है कि जो कॉमन पब्लिक की जो समझ सकती है उनको भी समझ में नहीं आ रहा कि मुद्दा क्या है और मुद्दे से हटके मतलब कि लोगों को उनका माइंड डाइवर्ट किया जा रहा है। अगर एक्चुअली में सोल्यूशन निकालना है सिंपल तरीके से बैठ के बात हो सकती है लेकिन अगर निकालना है तो ऐसी कोई डिमांडें नहीं रख रहे हैं वो दीज आर सिंपल पीपल उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट है। अगर वो हम लोग अगर नॉर्मल अगर लोग हैं हम लोग भी अगर थोड़ा बहुत कमाते हैं इट्स नॉट जस्ट अबाउट देम उनको अपने बच्चे पालने हैं उनको अपना अनाज बेचना है और ऐसा नहीं कि कुछ हम लोग तो जाके सिंपली शॉप से खरीद के ले आते हैं हम खा लिया पका लिया फॉर देम इट्स लाइक 6 महीने की मेहनत है 1 साल तक लग जाता है उनको मेहनत तो है उसके बाद उनको बेचने में उनको उससे ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। ये जो पीछे जो हो रहा है वो लोगों को नहीं दिख रहा हम जैसे लोगों को नहीं पता उनकी कितनी मेहनत है। हम लोग जब जीरो ग्राउंड पे आए हमें तब पता चल रहा है ये रियलिटी है टीवी पे दिखा रहे हैं अच्छा ये है वो है मतलब चल रहा है ठीक है लेकिन नहीं यहाँ पे आके सपोर्ट करना बहुत जरूरी है क्योंकि ये लोग इतने सिंपल लोग हैं इनकी इतनी सिंपल डिमांड है डिमांड वर्ड भी यूज नहीं करना चाहिए मुझे लगता है डिमांड तो फिर बहुत नेगेटिव वर्ड हो जाएगा बट वो बेचारे अपने हक के लिए लड़ रहे हैं लेकिन उसमें भी अगर सरकार इतना उनको परेशान कर रही है तो मुझे लग रहा है लाना कैसी की सरकार मतलब ये तो मीडिया है ना उनकी और प्रॉपर बिल का फैक्ट्स पढ़ के पूरे अपने मुंह से कुछ बिल्कुल समझ के आपके मुंह से बातें निकलवाता है कि जो उनकी राइट है तो मेरा निवेदन है कि आप बाइट से वो बहुत जायज है मतलब हम ये नहीं कह रहे कि यार कोई नाजायज चीज के लिए वो खड़े पहले क्यों नहीं बातें कहनी है या वो जब से ज्यादा ज्ञान बार हम ना बने 10 साल की बात ही करूं तो वो पहले क्यों नहीं हम अपने बात को बात करते हैं 3 महीने से क्यों वो परेशान हुए पता लगे हमारा राष्ट्रीय नेता तो क्या फैसला ले रहा है पानी निकल जाता है तभी वो आगे अपना अपनी प्रॉपर्टी अपने घर भारत बंद कर देंगे अपना काम बंद कर देंगे दूध बंद कर देंगे फैसला हमारा कोई रीजन है कोई वैलिड रीजन है लेगा तो बनाओ मीटिंग में पड़े भी वो फैसला हमेशा पूरी जिंदगी अपना रोड पे ही आके बैठते हैं। देखिए अगर किसानों के हक में अगर आवाज नहीं आती है और उस पर फैसले नहीं आते हैं और नरेंद्र मोदी जिस दिन 30 तारीख को बनारस में आए थे उसी दिन किसानों के ऊपर पानी के बौछार और आंसू गोले छोड़े जा रहे थे। देव दिवाली अच्छी बात है हिंदू धर्म रीति रिवाज हम भी मानते हैं हम भी हिंदू हैं लेकिन इस तरीके से किसान भाइयों को खालिस्तानी कह देना और युवाओं अगर प्रोटेस्ट करते हैं अपनी हक की आवाज़ को मांगते हैं तो उनको पाकिस्तानी कह देना आप बताइए कि रोजगार की बात करते थे 2 करोड़ रोजगार की बात 2 करोड़ तो अभी तक रोजगार मिला नहीं है बच्चों की छात्रवृत्ति भी नहीं मिल रही है किसानों की यूरिया में 5-5 किलो एक एक जो 50-50 किलो के बोरे आते हैं उसमें 5-5 किलो यूरिया कम मिल रही है और दाम भी बढ़ा दिया गया यानी आप 45 किलो कर दिए एक बोरे में और दाम भी बढ़ा दिए डीजल के क्या कह रहे हैं बिल्कुल वापसी की मांग हो जाए 3 काले कानून है ये बहुत ही बेकार तरीके से है इसमें किसान भाई अगर प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो नरेंद्र मोदी को उनके बीच जाना चाहिए और उनकी बातों को सुनना चाहिए। आप साहब देख सकते हैं कि हमारे इस गर्दन में फांसी का फंडा लटका हुआ है नरेंद्र मोदी जी का जो भाजपा का सरकार है केंद्र में वो बड़े पूंजीवादियों के इशारे पर जो है 3 नए कृषि कानून को लागू किया
उसके खिलाफ पूरे देश के किसान जो है दिल्ली के सड़कों पर आंदोलित। आज हम अपने किसान भाइयों के समर्थन में बनारस के सड़कों पर जो है यह आंदोलन करते हैं और यह कहना चाहते हैं, ये प्रतीक स्वरूप भाषी जो है ये नरेंद्र मोदी जी के आत्मा में और उनके हृदय में ये बात डालना चाहते हैं कि आपका यह जो क्रूर कानून है ये किसानों को फांसी के फंदे तक ले जाएगा, मार डालेगा। देश का भगवान देश का किसान होता है, किसान के साथ अन्याय मत करिए। और हम आपका ये संसदीय क्षेत्र है बनारस के अंदर जो है पटेल प्रतिमा जी के नीचे जो यह फांसी का फंदा, ये एक बात को कहीं ना कहीं दर्शाता है कि देश का जो किसान है नौजवान है आपके कार्यकाल से छलावा छला हुआ महसूस कर रहा है। दगाबाजी यपोचे अवार्ड वापस करने वाले लूको तरफ वन आमुत यदवे जमींदार हक हासिल करने बापत एहजाज करान ताहम चुन मरकजी सरकार तरफ कानून वापस निन सवाल कहां कदम तुलने यवान यम किन यम लूक एहजाजस में शामिल सपदनस पे मजबूर सपद तो यही वजह छु से अवार्ड छे वापस करने यवान। भैया हम किसानों के सपोर्ट और समर्थन के लिए आए हैं, जो उनका मूल्य हमारे ऊपर था। पंजाब में हमने ट्रेनिंग की, हमने वहाँ का दाना पानी, हमने रोटी खाई है वहाँ की, तो लेकिन हमारे जब किसान भाई इतनी ठंड में यहाँ बैठे हैं तो हरियाणा एक छोटा भाई होने के नाते यहाँ मैं आया हूँ। वो पूरे हरियाणा के खिलाड़ी और भी मेरे साथ आना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं और गवर्नमेंट आपको पता है किसकी है, तो उनका नुकसान हो सकता था, लेकिन उन्होंने अपना मैसेज दिया कि भैया हम आपके साथ हैं, किसान भाइयों के साथ हैं और हमेशा खड़े रहे। जी बिल्कुल, मेरे को अवार्ड मिला है राजीव गांधी, सबसे बड़ा खेल का सबसे बड़ा एक अवार्ड होता है, वो मैंने जीता था आई थिंक 2009 में। और उसके साथ साथ जो उसके बेनिफिट मिलते हैं, चाहे वो पैसे हों चाहे जो भी है, वो भी मैं वापस करता हूँ सरकार को। ये एक सिर्फ एक स्पोर्ट दिखाने के लिए है, ये कोई किसी को बुरा ना लगे कि भैया सिर्फ हमारा एक स्पोर्ट है, एक समर्थन है कि भैया ये गलत हो रहा है, ये चीज़ गलत है और पूरा पंजाब पूरा देश इसके साथ खड़ा है, तो इस गलत काम को ना किया जाए। दैट्स इट। ऐलान करते हैं जी, ऑफकोर्स अगर वापस बिल ले लेते हैं तो प्रॉब्लम क्या है, तो भैया ठीक है, एवरीबडी जैपे हर एक किसान भी कुछ, हम भी कुछ, सरकार भी कुछ। अगर नहीं लेते तो भैया हमारा अवार्ड कहते ये रखा आपके पास रखो और हम भी कुछ। हम पंजाब से 30 आदमी है जिन्होंने द्रोणाचार्य अर्जुना अवार्ड, पद्मश्री, ध्यान चंद अवार्ड, जिन्हें भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अवार्ड है वो अही वापस कर रहे हैं। और 30 बंदे आ और अही 4-5 अही आए हाँ, दूजे ने सारे ने जलंधर सानू उ कार के रखते सी, कुछ ने अं फतेह साहब मत्था टेकया, वहाँ आ गए उन्होंने अवार्ड दे दिए। फिर हम कुछ 15-20 लोग आए थे और कल यहाँ सिंधु बॉर्डर में पहुँचे और उसके बाद हम दिल्ली में गए। आज फिर उन्होंने हुक्म किया था स्टेज वालों ने और हम यहाँ हाजिर है, तो कल हम ये जेडे वार्ड आ राष्ट्रपति जी को वापस करेंगे। कल अं तकरीबन 11 बजे के करीब जावे, असी टाइम की ट्राई की उन्होंने रिक्वेस्ट भी की दोबारा भी, फिर हूँ भी जाके बेनती करा। अज उन्होंने देने का हाँ करनी है, वो अज कर देंगे या सुबह कर देंगे, तो जे 11 बजे तक मेरा ख्याल है वो सदा हाँ कर लेंगे। जम्मू कशीर मज ये डी डी सी इंतखाबन हिंदिस चूरमिस मरहलस तहत पगह वोटिंग अमल मज अन्नी तत आलूसा बंडपुर ब्लॉकस मज कायम पोलिंग मरकजन पे पोलिंग अमल आज सोजना आमुत यन इंतजामिको जिम्मेदारों तरफ वन आज कायम पोलिंग मरकजन पे सिक्योरिटी तो दोयम मुकम्मल इंतजाम करना आमुत युत जन वोटिंग दौरान अमलस तो वोटरन मुश्किल वेतरन पेन यपरियत जिले पुंचकिस नंगली साहब सैन बाबा तो सथरा ब्लॉकन मज पगह चूरमिस मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन तत आज अमल इन इलाकन कुन रवाना करना आमुत यन जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुत युत जन अमल सोटरन कुन कस्म मुश्किल वेतरन पेन कपवार किस मावर तो द्रगमूला ब्लॉकन मज पगह चूरमिस मरहलस हवाल वोटिंग अमल मज अन आज इंतजामी कैन अफसर हज निगरानी मज पोलिंग अमल इन ब्लॉकन कुन रवाना करना आमुत यन जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुत युत जन इंतखाब साफ शिफाफ तरीकस मज अमल मज अन यपर ये जिले वर्मुल कैन नारवाव तो बुनियार ब्लॉकन मज चूरमिस मरहलस तहत पगह वोटिंग अमल मज अन आज अमल इन इलाकन कुन रवाना करना आमुत ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुत युत जन अमल सोटरन मुश्किल वेतरन पेन जिले कुलगाम कैन कुलगोम ए तो बी ब्लॉकन मज पगह
ژوٗرمِس مرحلس تحت ووٹنگ عملہِ منٛز اننہٕ یی، تتہِ چھُ آز پولنگ عملہٕ پولنگ مرکزن کُن روانہٕ کرنہٕ آمُت، ییٚلہِ زن ذمہٕ دارو طرفہٕ وننہٕ آو زِ انتخابن حوالہٕ چھِ انتظام مُکمل کرنہٕ آمُت۔ ضلعہٕ اننت ناگ کِس ویری ناگ تہٕ شاہ آباد بلاکن منٛز تہِ ییٚتہِ پگہہ ژوٗرمِس مرحلس تحت ووٹنگ عملہِ منٛز اننہٕ یی، تتہِ چھُ عملہٕ پولنگ مرکزن کُن روانہٕ کرنہٕ آمُت۔ ضلعہٕ پُلوامہِ کِس پُلووم اکھ، اوٗت پور اکھ تہٕ اوٗت پور زٕ بلاکن منٛز تہِ ییٚتہِ پگہہ ژوٗرمِس مرحلس تحت ووٹنگ عملہِ منٛز اننہٕ یی، تتہِ چھُ پولنگ مرکزن أنٛدۍ پٔکۍ سیکورٹی ہٕنٛدۍ سخت انتظام کرنہٕ آمٕتۍ، ییٚلہِ زن عملہٕ آز پولنگ مرکزن کُن سخت سیکورٹی تحت روانہٕ کرنہٕ آو۔ ضلعہٕ بڈگامہِ کِس سُرسیار تہٕ ناربل بلاکن منٛز تہِ ییٚتہِ پگہہ ژوٗرمِس مرحلس تحت ووٹنگ عملہِ منٛز اننہٕ یی، تتہِ چھُ آز عملہٕ پولنگ مرکزن کُن روانہٕ کرنہٕ آمُت۔ ضلعہٕ شُپین کِس کاپرن بلاکس منٛز تہِ ییٚتہِ پگہہ ژوٗرمِس مرحلس تحت ووٹنگ عملہِ منٛز اننہٕ یی، تتہِ چھُ انتظامی کٮ۪ن ذمہٕ دارن ہٕنٛز نگرٲنی منٛز عملہٕ پولنگ مرکزن کُن روانہٕ کرنہٕ آمُت۔ ضلعہٕ گاندربل کِس لار اے تہٕ لار بی بلاکن منٛز تہِ ییٚتہِ پگہہ ژوٗرمِس مرحلس تحت ووٹنگ عملہِ منٛز اننہٕ یی، تتہِ چھُ آز عملہٕ پولنگ مرکزن کُن روانہٕ کرنہٕ آمُت۔ उसके साथ ही हमारे आठ वार्ड इस सिलसिले में सर देखिए, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बस स्टेशन है जो अभी निगाली ब्लॉक और सातरा ब्लॉक का जो है इलेक्शन होने जा रहा है, जो कल है 7 दिसंबर को, यहाँ पर डिग्री कॉलेज पुंछ में यहाँ पर सामान दिया जा रहा है प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को, पोलिंग पार्टीज जो है उनको दिया जा रहा है, वो निगाली ब्लॉक का है। लेकिन मैं समझता हूँ बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज्ड हर तरह से हर एतबार से बेस्ट जो है परफॉर्म कर रहे हैं, जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन में लगे हुए हैं जितने मराज हैं, और हर एक को बड़े अच्छे तरीके से सामान यहाँ पर दिया जा रहा है। और बड़ी खुशी की बात जो मुलाजमीन के लिए वो ये है कि इस बार हर एक पोलिंग स्टेशन के लिए अलग से गाड़ी है। डीडीसी इंतखाबात का चौथा मरला दिलचस्प होने के साथ साथ इंतजामिया के लिए भी बड़ा चैलेंज रहेगा। कल होने वाली पोलिंग में जहां कई बड़े सियासी चेहरों की किस्मत का फैसला राय हिंदगान करेंगे, वहीं कल होने वाली पोलिंग में लाइन ऑफ कंट्रोल के बिल्कुल नज़दीक के कई इलाकों में हो रही है पोलिंग, जहाँ कल इंतजामिया के लिए बड़ा चैलेंज ज़रूर रहेगा, जिसमें पुंछ के नंगाली ब्लाक के कई इलाका जात ऐसे हैं जहाँ पिछले कई अरसा से पाकिस्तान की तरफ से लगातार ना जंग माहदे की खिलाफवर्जियाँ की जा रही हैं, जिसमें करन कस्बा किरनी शाहपुर सेक्टर है जो यहाँ कल पोलिंग होने जा रही है, और उसको देखते हुए इंतजामिया की तरफ से पहले ही एहतियातन कई बड़े कदम उठाए गए हैं, और इंतजामिया की तरफ से ये बात भी कही गई है कि अगर कल पोलिंग के दौरान शेलिंग का सिलसिला शुरू हो जाता है तो इंतखाबात मुखर करने पड़ेंगे। वहीं राजौरी के मंजाकोट इलाके में भी कल पोलिंग होने जा रही है, जो बिल्कुल लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक का इलाका है, और इंतजामिया के लिए यहाँ भी बड़ा चैलेंज रहेगा। हालांकि अगर हम ये कहें कि कल की होने वाली पोलिंग में कई बड़े सियासी चेहरों की तकदीर का फैसला जहाँ राय इंतकान करेंगे, वहीं कल की पोलिंग इंतजामिया के लिए भी बड़ा चैलेंज है, क्योंकि ये ऐसे इलाके हैं जो पिछले कई दिनों से पाकिस्तान की ना जंग माहदे की खिलाफवर्जियों के सिलसिले इनमें देखे जा रहे हैं, और ऐसे इलाकों में कल पोलिंग होने जा रही है। हालांकि इंतखाबात को लेकर लोगों में काफी जोश देखने को मिल रहा है, मगर कल जहां शाहपुर किरनी कस्बा सेक्टर में पोलिंग होने जा रही है, इसको देखते हुए इंतजामिया की तरफ से एहतियातन बड़े फैसले जरूर लिए गए, और इंतजामिया की तरफ से ये बात भी जरूर कही गई है कि अगर कल पोलिंग के दौरान पाकिस्तान की तरफ से शेलिंग का सिलसिला शुरू होता है तो इंतखाबात मौखर करने पड़ेंगे। जमशेद मलिक, गुलिस्तान न्यूज़। जम्मू कश्मीर स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन तरफ ये ऐठमी जमात हंदन सालाना इम्तिहान हवाले नतीजन हुंद ऐलान करना आव। तच मोहम्मदपुर कुलगाम च तालिबात अरबीना बशीरन कश्मीर सोबस मज गोडनिच पोजीशन हासिल करमज, यल ज नतीज ब्रोंह कुन यन पत तिंदिस गरस मज खुशी हुंद माहौल वुछना आव। त यपर च अरबीना बशीरन दोयमन तालिबेलमन वोनमुत ज तिम गसन पढ़ाई में दिलचस्पी थावन युत जन तिम कामयाब सपदित समाज बापत के करित हकन। अच्छा
अच्छा फील किया जब मैंने सुना कि मैंने फर्स्ट पोजीशन ली है कश्मीर डिवीजन में। तो मैं सबसे ये कहना चाहती हूँ कि मेहनत करनी चाहिए। मैंने भी बहुत मेहनत की है, इसके लिए मेहनत लगती है और बहुत मेहनत की है। मेरे उस्तादों ने भी मुझ पर बहुत मेहनत की है, तो मैं ये क्रेडिट अपने उस्तादों को देना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इस काबिल बना लिया कि मैं इस कामयाबी से हमकिनार हो सकूँ। बहुत ही मेहनत की है और मेरे उस्तादों ने भी बहुत मेहनत की। बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा पर तब भी बहुत ही मेहनत की मैंने, और मेरे उस्तादों ने भी मुझ पर बहुत मेहनत की है ताकि मैं ये कामयाबी। उन्होंने बहुत सारी मेहनत की है मुझ पर। सारे आयाल खुश के खुशी सब दे कि अम कर कामयाबी हासिल कि आइंद त कर इंशाल्लाह कोशिश हज सकूल नाव बुलंद कर खातर खसूसी सकूल अनखी माडल सकूल पढ़न महानपुरा बस ये जो है करन कि बच्चन पे हर बच्चस कोशिश करें कि मुस्तकबिल बनाने की हज तो बड़ ठीक गरिकन हूं रोज ठीक। इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी तरफ गुलशन नगर ग्राउंड जमिस मज इंटरनेशनल वॉलंटियर दोहस हवाले तकरीब हूं सांस कर आमुत यथ मज लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा आई आई टी एस सबस्त लूको तो सोसाइटी हिंदो जिम्मेदारों शिरकत कर तकरीब दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर वोनमुत इथन प्रोग्राम कर समाज तो आम लूकन सठा फायदे वातन यहां मौक पे यहां लूकन बेहतरीन कारकरदगी मुजाहर कर इनाम तगरन आई इनाम हासिल कर वाले मजे अजय कलान इनके बाद जो रामबन के प्रतिनिधि हैं वो भी नजदीक आ जाए मंच पे। बढ़ने सूकन हूं लसन बसन मुश्किल सपूदमुत तत दिल सरकार तरफ अत पे रोट लागन बाप कैया कदम तुलन आम दिल्ली मज कुन तो सड़कन अंद पक आब छिड़काव कर ताहम चुन फजाई आलूदगी मन कस्म कमी आम यम दिल मज रोजन वाल लूकन मज हवाल तशवीश पैद सपूदमुत इसमें अटैक पड़ता है सारी चीज़ें इसमें परेशानी आती है बहुत परेशानी आती है आँखों में जलन होती है सांस लेने में परेशानी आती है जनता को भी जो अपनी तरफ से जो थोड़ा जो समर्थन करना चाहिए सर जो ये मतलब बस अड्डे में हमारे यहाँ बस अड्डे में चल रही है गाड़ी और मेन रोड पे चल रही है अब गाजीपुर बस मंडी में और छिड़काव कर रहे हैं अब पेड़ों पर स्प्रे कर रहे हैं इससे प्रदूषण बहुत कम होता है इससे लेवल इतना कम हो रहा है कि प्रदूषण हमारी काफी गाड़ियां चल रही हैं यहाँ पे अच्छा। सब प्रदूषण तो इस एरिया में प्रदूषण बहुत ज्यादा था इस एरिया में बहुत प्रदूषण ज्यादा था उसकी वजह से गाड़ियां चलाई गई हैं ये बहुत अच्छा है कि इस लेवल बहुत कम हो चुका है इसीलिए चकबड़वनी कजगुन के लूको तरफ शिकायत बवान वन आम यदवे माल बरदार गाड़ी हिंद आमद रफ्त सकमी सड़क खस्त सपज तो कैया फिर यह हुकाम नोट मज अन्न आव ताम चुन आज तमाम सड़क हिंद शहरपुर तो माल बरदार गाड़ी हिंदे सिनस गस पे रोट लागन आमुत यम कि मुकामी लूकन सठा मुश्किल वेतरन पे मुकामी लूको तरफ इंतजामिया मांग कर आम अत मामलस कुन गोन दिन यून युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर कर चेके बड़वें यह हाँ बजे गाड़ यपर रोडस पकान ये बनान पकुन टोटल कहें ये एक्सीडेंट तुम सा अच्छा बनान यपर पकन टोटल यह तबाह गुम सो रोड ये यह गवर्नर सनान टोटल कह गई वाहन जाये गए मगर मानन कह ट्रक वाले टोटल लड़ाई ट्रक सह पकान मतलब सन कोड वनवक लगो ये कंड वंड ब्रो तो रुको ट्रक अव दो त्रे लट रुक ट्रक पत् पे गो जुर्मान गई पुलिस ट्रक वाल पानी दोपक हे यप पकन टकस दिवान मगर सोन रोड पुरुख तबाह अच्छे बन पकन यप ना लिंक रोड यप यह हवे यप मगर वनक हवे खुद अप दबाव तूत ट्रक पकान यप बस वन गवर्नमेंट सनान अस टोटल कहें गरीब अमाम बड़ी चक यह सन कह तो नाजरीन इत सत खबरनामा अन दीव इजाजत खुदा सवाल।